हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग। आई होप आप सब लोग बढ़िया होंगे। तो एक नई वीडियो के साथ में जिसमें हम एक असेंबल कंप्यूटर बना रहे हैं जो डेली वर्क के लिए और पीसी वर्क के लिए। तो इसमें i5 सेकेंड जनरेशन का प्रोसेसर और जेबीओन की तरफ से आने वाला 61 मदरबोर्ड यूज कर रहे हैं और जेबीओन की तरफ से आने वाला एक नॉर्मल सा कूलिंग फैन यूज कर रहे हैं। तो देख सकते हो आप, ये रेडी हो गया है मदरबोर्ड। इसमें हम 8 GB रैम यूज कर रहे हैं जो कि जियोनिक्स की तरफ से है। और ये नेक्स्ट्रॉन की एसएसडी है, लेकिन हम ये यूज ना करके इसमें क्रिस्टा की एसएसडी यूज़ करें 128 GB की। ये भी मार्केट में इजी तरीके से मिल जाती है। और ये वीडियो आप कंप्लीट देखिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। लैब केयर की तरफ से आने वाला एक कैबिनेट यूज़ कर रहे हैं। नॉर्मल सा कैबिनेट है, एंट्री लेवल का कैबिनेट है जो मार्केट में मिल जाएगा इसी तरीके से। इसमें पावर सप्लाई थोड़ी मेरे को वीक लग रही है, तो इसमें पावर सप्लाई हम चेंज कर रहे हैं। इसकी जगह हम दूसरी पावर सप्लाई इसमें यूज करेंगे, तो इसको हम रिमूव कर देते हैं और इसमें फिंगर की तरफ से आने वाली एक पावर सप्लाई यूज करेंगे जो गामा 401 मॉडल नंबर है इसका। ये काफ़ी अच्छी पावर सप्लाई होती है, तो यही हम यूज करने वाले हैं इसमें। तो ये हम इसमें लगा देते हैं। उसके बाद में हम बाकी कंपोनेंट धीरे धीरे एक एक करके सारे इसमें सेट कर देंगे। तो ये मदरबोर्ड की ब्लेड होती है जो पीछे की साइड लगती है, तो ये भी हम लगा देते हैं। उसके बाद में मदरबोर्ड लगाएंगे, मदरबोर्ड के पिलर। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। पिलर लगाने के बाद में ये अर्थिंग के लिए होती है ताकि मदरबोर्ड शॉर्ट नहीं हो। इसके बाद में हम मदरबोर्ड लगा देते हैं इसमें। मदरबोर्ड लगाने के बाद में हम इसमें लगाएंगे कनेक्शन जो कि पावर के लिए है। एक 12 वोल्ट का और एक 24 पिन कनेक्टर रहता है इसमें, तो हम वो लगा देते हैं। वायरिंग हम अच्छे से करेंगे ताकि वायर ज़्यादा बिखरे हुए नहीं दिखें और एक ही लाइन में रहें। 24 पिन का कनेक्टर हम लगा देते हैं। उसके बाद में हम एसएसडी लगा देते हैं नीचे की साइड में। इस मॉडल में नीचे की साइड में स्लॉट रहता है, तो वहीं पे एसएसडी लगेगी, तो हम नीचे की साइड लगा देते हैं। और एसएसडी लगने के बाद में हम इसमें हार्ड डिस्क भी एक यूज़ कर रहे हैं 1 TB की, जो कि WD की तरफ से आती है। तो ये एक सेकेंडरी स्टोरेज रहेगा इसमें। प्राइमरी विंडो हम एसएसडी में इंस्टॉल करेंगे जिससे कि इसकी बूट कैपेसिटी फास्ट रहे। और डेटा स्टोरेज के लिए हम ऐसे हार्ड डिस्क लगा रहे हैं जो कि सेकेंडरी रहेगा। इसमें हम साटा से इसका कनेक्शन कर देते हैं। साटा कनेक्शन हम साटा फर्स्ट में लगाएंगे जो कि एसएसडी का रहेगा। बाकी इनको फिर वायर मैनेज करते हुए पावर दे देते हैं। ये सब हमने लगा दिया। ये फ्रंट पैनल है जो कि रिस्टार्ट स्विच ऑन ऑफ के स्विच का कनेक्शन होता है जो हम मदरबोर्ड पे अटैच करेंगे। इसमें एक स्विच ऑन ऑफ का रहता है, एक रिस्टार्ट का और एक एचडीडी लाइट का ये रहते हैं, तो ये लगा देंगे। और फ्रंट यूएसबी भी कनेक्शन इसमें लगा देंगे। ये फ्रंट यूएसबी और फ्रंट ऑडियो के कनेक्शन इसमें लगा दिए। उसके बाद में ये एक तरीके कंप्लीट हो गया हमारा सिस्टम। तो वायर थोड़ा सा मैनेजमेंट कर देते हैं। वायर मैनेजमेंट के बाद में हम इसमें विंडो इंस्टॉल करेंगे। तो अगर किसी को विंडो इंस्टॉल नहीं करने आती तो हमने ऑलरेडी इस पर एक विंडो डाल रखी है, तो आके देख सकते हैं। ऑलरेडी हमारा पीसी कंप्लीट हो गया। अब ये विंडो डालने के लिए रेडी है। इसमें ऑफिस वर्क, टेली वगैरह, ऑनलाइन क्लासेस वगैरह आपकी इजी तरीके से हो जाएगी और सस्ता है, बजट में है। तो वीडियो अच्छी लगे तो फॉलो ज़रूर करना चैनल को, वीडियो को लाइक करना।